टिनी ड्रॉप टिनीटस रिलीफ स्प्रे के बारे में आप लोगों से बहुत सारी बातें शेयर करने वाला हूँ। ये जो दोस्तों टिनी ड्रॉप टिनीटस रिलीफ स्प्रे दोस्तों, ये कानों पे दोस्तों ये स्प्रे यूज करने के लिए सजेस्ट किया जाता है दोस्तों। टिनी ड्रॉप टिनीटस रिलीफ स्प्रे का जो यूज होता है ना, जैसे कि अगर आपके कान में बहुत ज्यादा झनझनाहट हो रहा है दोस्तों, एक साउंड आ रहा है, आवाज आ रहा है, कट कट कर रहा है दोस्तों कान में, आपको कान दर्द कर रहा है, माइंड भी दर्द कर रहा है, दिमाग भी दर्द कर रहा है दोस्तों, तो ये जो टिनी ड्रॉप टिनीटस रिलीफ स्प्रे है ना, ये स्प्रे दोस्तों आपको कान पे स्प्रे करना, एक बार 2 बार स्प्रे करना दोस्तों। इससे क्या होगा, आपको रिलीफ फील होगा दोस्तों। जो साउंड आता है, एक्सेस साउंड आता है, आवाज आता है दोस्तों, या कान दर्द करने लगता है, या आवाज कम आता है, या बहुत ज्यादा ऐसा आवाज आता है जैसे टन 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 आवाज आ रहा है, जिसके कारण आपके माइंड भी दर्द करने लगता है दोस्तों। तो ये जो टिनी ड्रॉप टिनीटस रिलीफ स्प्रे है ना, ये कानों में काफी ज्यादा रिलीफ फील करवाने में आपकी मदद करता है। आपको इसे स्प्रे करना दोस्तों अपने कानों में दोस्तों, और आपको काफी रिलीफ होगा। जैसे कि आप देखो कि बहुत ज्यादा बाहर में शोर होता है, शराबा होता है, जिससे आप कान माइंड बहुत ज्यादा दर्द करने लगता है दोस्तों। तो ये स्प्रे यूज करने के लिए सजेस्ट किया जाता है ऐसे प्रॉब्लम में, ऐसे सिचुएशन में दोस्तों। तो एक चीज के बारे में आप लोगों से कहना चाहूंगा, अगर आप इसे परचेस कर रहे हो, खरीद रहे हो, और आपको इसे खरीदने से पहले किसी भी तरह का कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, तो आप एक बार इनके कस्टमर केयर से बात जरूर करना। वीडियो को अब मैं यहीं पे एंड करता हूँ। आई होप अगर आप लोगों को मेरा इन्फॉर्मेशन पसंद आया, अच्छा लगा, प्लीज दोस्तों मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करना। अगर आप लोग दोस्तों मेरे चैनल पे पहली बार आए, पहली बार विजिट किया, प्लीज दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ और एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब के लिए बाय बाय दोस्तों।